नमस्कार दोस्तों, जयवाल पॉइंट के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आरआरबी ग्रुप डी को लेकर के, खास करके मुंबई जोन को लेकर के। पिछले कई दिनों से काफ़ी सारे कमेंट आ रहे हैं, काफ़ी सारे मैसेज आ रहे हैं स्टूडेंट्स के कि सर मुंबई जोन को आप देखिएगा, मुंबई जोन की क्या हालत हुई पड़ी है। देखिए मुंबई जोन में ऐसा है, स्टूडेंट्स में इस बात को लेकर के थोड़े दुखी हैं। जैसे कि मैंने एक पिछली वीडियो भी बनाई थी ओए और ओएल को लेकर के, तो उसमें काफ़ी लोगों ने कहा था कि ऐसा नहीं है, हम खुद की कैटेगरी में क्यों लड़े, ये सब इस तरीके के विचार किसी ने रखे थे। तो देखिए दोस्तों, अब खुद ही काफ़ी लोगों का कहना है कि सर ओए और बीएल जो नोटिफिकेशन है ग्रुप डी का, उसमें इन लोगों को साफ साफ मना किया हुआ है कि हम इन लोगों को नहीं लेंगे। और उनको लोगों को पता भी था पहले से कि इन्हें नहीं लेंगे, और काफ़ी जोन में इनको नहीं भी लिया जा रहा है, लेकिन कुछ जोन में लिया जा रहा है। तो मुंबई जोन का कहना है कि यहाँ पर काफ़ी कम वैकेंसीज हैं, 4 या 5 समथिंग ऐसे वैकेंसीज बता रहे हैं वो। और ओए वालों को जबकि इससे ज़्यादा लिया जा रहा है, यानी कि जो जिस चीज़ में उनकी एक ही पोस्ट पर उनकी वैकेंसीज हैं, उस वैकेंसीज को हटा करके भी अलग से उन लोगों को सिलेक्ट किया जा रहा है, और ओएल को नहीं लिया जा रहा है। ठीक है, हुबली जोन में देखिए कट ऑफ आई हुई है। कट ऑफ उसमें क्या दिया हुआ है, उसमें ओए की कट ऑफ अलग, उन्होंने 1 आर्म की कट ऑफ अलग बना दी, और 1 लाख की कट ऑफ उन्होंने अलग बना दी। बीएल की कोई वैकेंसीज नहीं है ग्रुप डी के अंदर। तो उन लोगों ने ओए को जो है उस एक पोस्ट के लिए उनकी कट ऑफ अलग निकाल दी है, और बीएल की कट ऑफ अलग निकाल दी है। उससे बीएल को ज़्यादा, सॉरी ओएल वालों को, यानी 1 लाख प्रॉब्लम वालों को ज़्यादा फ़ायदा है, क्योंकि सारी वैकेंसीज उन्हीं के लिए हैं। तो फिर उसमें जो है अब उन लोगों को दिक्कत हो रही है। उन लोगों का कहना है कि हुबली जोन की तरह हमारी भी जो है अलग से कट ऑफ निकाली जाए, ओए की कट ऑफ अलग और ओएल की कट ऑफ अलग। बल्कि जबकि ऐसा सिर्फ हुबली जोन ने ही किया है, ऐसा किसी जोन ने नहीं किया, और किसी भी एग्ज़ाम के अंदर ऐसा होता हुआ नहीं दिखाई दिया आज तक। चाहे कोई भी एग्ज़ाम हो, एसएससी का हो, कोई किसी भी स्टेट गवर्नमेंट का हो, जिसमें ओए को अलग किया हो और ओएल को अलग किया हो। वैसे तो काफ़ी सारे चीज़ें होती हैं जहाँ पर ओए को नहीं लिया जाता और जहाँ पर बीएल को नहीं लिया जाता। ठीक है, काफ़ी सबसे ज़्यादा समस्या होती है वो दोस्त बीएल को होती है। ठीक है, सबसे ज़्यादा जो दिक्कत है वो बीएल को होती है। सबसे कम सीट जो है बीएल की होती है। सॉरी, बीएल से पहले भी मैं कहना चाहूँगा बोथ आर्म की सबसे पहले ज़्यादा दिक्कत होती है बोथ आर्म को, फिर उसके बाद दिक्कत होती है बीएल को, बोथ लेग वालों को, और फिर जो है दिक्कतें जो है वैकेंसीज़ की दिक्कत कह रहा हूँ मैं, वैसी दिक्कत नहीं। आप कभी किसी और चीज़ से अपनी शारीरिक बात नहीं कर रहा हूँ मैं बात कर रहा हूँ वैकेंसीज़ की। सबसे ज़्यादा कम जो वैकेंसीज आती हैं वो बोथ आर्म के लिए आती है, फिर बोथ लेग के लिए, और फिर उसके बाद 1 हैंड के लिए, और ओएल के लिए तो जिसमें भी है उसमें, ओएल के लिए तो है ही सभी वैकेंसी। जो भी एग्ज़ाम होंगे, कुछ ही एग्ज़ाम्स में नहीं होती, जिनमें आपका सेल ये जो लिक्विड पैरेसी होता है और बोनापन होता है, ड्वार्फिज्म होता है, इन सबको ले लिया जाता है। ओएल को वहाँ पर भी नहीं लिया जाता। वेज कैटेगरी में बहुत ही कम केस होते हैं। तो इस तरीके से काफ़ी लोगों का कहना है कि ओए वाले जो हैं उनके ज़्यादा मार्क्स हैं, उनको ले लिया गया है। अब इनको दोबारा से रिजल्ट जारी करना चाहिए। देखिए दुख तो होता है सभी को लोगों को। अब जो ओए वाले लग चुके हैं, अगर वे वहाँ से हटेंगे तो उनको दुख होगा, लेकिन नोटिफिकेशन के हिसाब से चलना चाहिए रेलवे को। ऐसे ही रेलवे ने एनटीपीसी में भी यही किया है कि एग्जाम्शन अब लास्ट में सभी को उनने ओए वालों को दे दिया। और जबकि एक पोस्ट थी उसमें जूनियर अकाउंटेंट, उसमें भी साफ साफ लिखा हुआ था कि ओए इसके लिए सूटेबल नहीं है, और काफ़ी जोन में नहीं लिखा हुआ है कि सूटेबल नहीं है, फिर भी उनको ले लिया जा रहा है। जैसे बोथ लैग भी लिखा हुआ है, उसमें कहीं भी सूटेबल नहीं है, लेकिन फिर भी बोथ लैग को कई जगह ले लिया जा रहा है। तो ये इस तरीके की गड़बड़ रेलवे के अंदर चल रही है। या तो फिर साफ साफ पहले नोटिफिकेशन में लिखिएगा, और उससे नुकसान उन लोगों को होता है जो नोटिफिकेशन को अच्छे से रीड करते हैं, और फिर उसके बाद उनको दुख होता है कि कहीं ना कहीं कट ऑफ इस वजह से कम चली जाएंगी, और बाद में कट ऑफ इतनी हाई रह जाती है कि उनको उम्मीद भी नहीं होती। तो कहीं ना कहीं इस तरीके से गलत नोटिफिकेशन दे करके गलत तरीके से रेलवे को नहीं करना चाहिए। जो नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है उसी के हिसाब से चलना चाहिए। जब रेलवे वाले अपने कैंप वगैरह लगा रहे थे तो उन्होंने सब नोटिफिकेशन में देख करके बता रहे थे, लेकिन जब फाइनल का रिजल्ट आता है तब वो नोटिफिकेशन को पता नहीं कहाँ रख देते हैं। तो नोटिफिकेशन के हिसाब से उनको चलना चाहिए। जो चीज़ उन्होंने पहले लिख दी साफ साफ, तो उसी के हिसाब से। मान लीजिए एक लड़का है बीएल में है, उसने ये नोटिफिकेशन पढ़ करके तैयारी नहीं की, और एक बीएल में है वो नोटिफिकेशन नहीं देख रहा, उसने तैयारी की, चलो देखा जाएगा जो भी होगा वो बाद में सिलेक्ट हो जाएगा, तो उस बीएल वाले को दिक्कत होगी। कम से कम उसको भी तो ये होता कि हाँ नोटिफिकेशन में है तो मैं भी तैयारी करूँगा। और जो लोग भी हैं नोटिफिकेशन के हिसाब से ही चलना चाहिए, या फिर नोटिफिकेशन के हिसाब से, जैसे हुबली जोन ने किया है कि एक ही जगह उनकी ओए की वैकेंसीज है तो ओए की अलग से कट ऑफ निकाल दी, तो वो सही किया है। ठीक है, मैं अपनी बात कहूँ तो वो सही है, क्योंकि उसमें ओए वालों की एक ही पोस्ट है, तो उसी के हिसाब से नोटिफिकेशन का रूल तो यही कहता है। ठीक है,
इसी तरीके से रेलवे काफ़ी जोन में गड़बड़ कर ही रही है। सिर्फ एक ही जोन ने ऐसा किया है, एक या दो जोन ने किया होगा, और बाकी जोन की तो मुझे अभी जानकारी नहीं मिली, लेकिन उन्होंने ऐसा कहा है कि हुबली जोन में ऐसा है और मुंबई जोन में ऐसा नहीं है। तो काफ़ी गड़बड़ हो रही है। देखिए अब क्या करते हैं, वो तो सब रेलवे के ऊपर ही है। ठीक है, तो बाकी आप चैनल पर बने रहिएगा, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।